का दूसरा नाम घोड़ा है। घोड़ा है, असली मर्द। नहीं, ताकत का दूसरा नाम घोड़ा है, कुव्वत का दूसरा नाम घोड़ा है। अभी ये जितने भी ये व्हीकल है इनमें भी हॉर्स पावर क्यों डाला गया है? इसलिए डाला नाम ही ऐसा है। पावर क्यों नहीं डाला गया और कोई दूसरा पावर क्यों नहीं डाला गया? गेंडा पावर। गेंडा पावर क्यों नहीं डाला गया? सही बात है। तो हॉर्स का पावर है, इसलिए ताकत का दूसरा नाम घोड़ा है। घोड़ा है। और इसके सोबत में रहने से, इसके पास उठने बैठने से आदमी की मानसिकता, आज देखिए आप 36 जात घोड़ा पालने वाली मिलेगी आपको। हर कौम का कोई न कोई आदमी घोड़ा जो पालता है।